लखीमपुर खीरी के मैलानी में बेमौसम बारिश के साथ हुई ओलावृष्टि ने बदला मौसम का मिजाज। तेज हवाओं के साथ ठंड तो बढ़ी ही, साथ ही भारी बारिश ओलावृष्टि ने किसानों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। जनपद लखीमपुर खीरी में बीती रात्रि हुई तेज बारिश के साथ जगह जगह ओलावृष्टि से बढ़ी ठंड ने जनमानस को अस्त व्यस्त कर दिया है। वहीं किसानों की फसलों को भी भारी नुकसान हुआ है। सबसे ज्यादा नुकसान आलू की फसल को हुआ है। वहीं गेहूं की बुआई का समय दिसंबर में बहुत ही अच्छा माना जाता है, लेकिन बरसात होने से गेहूं की बुआई भी प्रभावित हुई है। तेज हवाओं के साथ ही मूसलाधार बारिश ने गन्ने की फसल व गेहूं की फसल को भी नुकसान पहुंचाया है। अभी भी आसमान में उमड़ते बादलों ने किसानों के चेहरे की मुस्कुराहट छीन रखी है।